बस्मिलीम्लैक्कूम मैं हूँ सैमा तो रमज़ान की मुनासमत से एक और रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार है जो कि है भले की रेसिपी कि हम घर पर जो भले किस तरह से बना सकते हैं जो दही भले हम बाज़ार से खाते हैं एक तो वन हाइजेनिक होते हैं और दूसरा टेस्टी भी नहीं होते तो घर में देखिए किस तरह से बनते हैं यहाँ मैंने ले ली है एक कप माश की दाल जिसको रात को, को भिगो दिया था ओवर नाइट अगर भी गए तो ज़्यादा अच्छी बात है अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको पाँच से छः घंटे भी दे सकते हैं तो यहाँ मैं इसमें डाल देती हूँ ब्लेंडर जार में बहुत नरम दाल हो चुकी है हमारी और इसमें इतना ही पानी जाएगा जिसमें ये सोक की हुई थी और पानी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे अभी तो चलिए इसको अच्छे से ब्लेंड करते हैं बिल्कुल स्मूथ पेस्ट की तरह तो यहाँ मैं इसको ब्लेंड करती हूँ अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं इसको तो यहाँ बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन चुकी है इसको ट्रांसफ़र करते हैं एक शीशे के बाउल में तो इसकी पोजीशन मैं आपको दिखाती हूँ तो यहाँ पर देखिए इस शीशे के बाउल में मैं इसको ट्रांसफ़र कर देती हूँ बड़ी अच्छी सी स्मूथ पेस्ट बन चुकी है आप देख सकते हैं इस कदर जबरदस्त बनी है हैंड विस्कर की मदद से निकाल लेते हैं इसको तो इस तरीके से अगर आप दही भले मेरे तरीके से बनाएंगे तो आप रमज़ान में बहुत आराम से रहेंगे क्योंकि ये बनाकर आप सेव कर सकते हैं फ्रीज कर सकते हैं तो यहाँ इस स्टेज पे कुछ लोग बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर डालते हैं मैं वो नहीं डालूंगी क्योंकि उससे आपके जो भले होंगे वो ऑयल बहुत ज़्यादा चूसेंगे और बहुत हैवी बनेंगे तो ये देखिए कितनी अच्छी सी क्रीम तैयार हो है। ये देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए किस कदर अच्छी सी क्रीमी फॉर्म में आ गया है ये अब इसमें सिर्फ हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा मैंने आपके सामने कुछ नहीं डाला आप इसका क्लोज़अप देख सकते हैं किस कदर थिक क्रीमी पेस्ट बन गई है बिल्कुल भी इसमें लम्ब नहीं है कोई दाल का दाना नज़र नहीं आ रहा तो अब इसको जितना अच्छा हम बीट कर सकते हैं वो करेंगे तो आप देखिए इस तरह से काफ़ी ज़ोर से मैं इसको बीट कर रही हूँ इसी तरीके से एक ही डायरेक्शन में आपने याद रखना है कि इसको बीट करना है इस तरीके से अगर मैं कर रही हूँ तो इस तरीके से करूँगी अगर मैं इस तरीके से कर रही हूँ तो इस तरीके से करूँगी तो चलिए 10 से 12 मिनट इसको बीट करते हैं फिर देखते हैं तो यहाँ पर देखिए किस कदर ये फ्लफी हो चुका है अगर मैं उठा के आपको दिखा सकूं, इसमें जो एयर थी बीट करने से हमारी एयर जो है वो इसमें पास होती है ये देखिए थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है बीट करने से और क्वांटिटी में भी ज़्यादा हो चुका है तो बस इस स्टेज पे इसको हम इतना ही बीट करेंगे और अब चलते हैं चूल्हे की तरफ तो यहाँ पर जी मैंने तेल वाली कढ़ाई चूल्हे पे रख दी है हीटअप हो रहा है तकरीबन ये हो चुका है अब हम इसमें थोड़ा सा चेक करने के लिए डालते हैं कि हमारा बैटर तैयार है बलों के लिए या नहीं तो बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में इसमें मैं डाल दूंगी। देखते हैं फूलता है या नहीं और किस हद हाँ तक ये फूलता है बिल्कुल स्लो हीट पे हम इसको करेंगे और जैसे ये ब्राउन होता है फिर इसको निकाल के इसकी एक और पहचान है वो आपको बताती हूँ कि कैसे आपने चेक करना है ये देखिए इस तरीके से भला हमारा बहुत अच्छे से फूल रहा है क्योंकि ये बहुत अच्छे से बीट हुआ हुआ है अगर हम इसमें मीठा सोडा या जो बेकिंग पाउडर है वो डालते तो फिर ये एक तो इसमें से स्मेल भी आनी थी और दूसरा ये बहुत ज़्यादा ऑयल चूसते हैं फिर तो ये देखिए माशाल्लाह से ये तैयार हो चुका है इसकी एक और पहचान है जो मैं आपको बताऊँगी ये देखिए इसके ऊपर डालेंगे ये बना के भी मैंने इसमें डाला है और थोड़ा सा हम कच्चा भी डालेंगे ये देखिए अगर तो ये सरफेस के ऊपर तैरता रहा तो इसका मतलब है ये तैयार है मटेरियल अगर बैठ गया तो इसका मतलब है नहीं तैयार तो ये सरफेस के बिल्कुल ऊपर है ये आप देख सकते हैं इसको गौर से देखिएगा तो चलिए अब क्योंकि हमारा मटेरियल तैयार है अब हम बनाते हैं एक ही साइज़ के भले ये एक बड़ा स्पून मैंने ले लिया है ये एक एक भार के मैं डालती जाऊँगी थोड़ा सा इसको गीला कर लीजिएगा पानी से ये इस तरीके से रह्म। ये देखिए एक डाल दिया इस तरह से दूसरा डाल दिया शेप की आप परवाह ना कीजिए जैसी भी शेप बने कोई मसला नहीं ये देखिए इस तरह से बिल्कुल भी ये बिखर नहीं रहे हैं अपनी फॉर्म में हैं छोटे बड़े की कोई बात नहीं है तो इस तरीके से आप ये सारे भले जो हैं वो बना के आप स्टोर कर सकते हैं फ्रीज़र में एयर टाइट बैग में डाल के तो ये देखिए तकरीबन अभी इतनी ही जगह थी मैं इतने ही डाल रही हूँ तो इसको स्लो हीट पे बिल्कुल फ्राई करते हैं जैसे ही ये ब्राउन होंगे सेट होंगे अपनी जगह पे तो हम इनको निकाल लेंगे तो यहाँ पर देखिए माशाल्लाह से माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त दही भल्ले हमारे बनने वाले हैं भल्ले बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं और आप बिलीव नहीं करेंगे कि मैंने लाइफ में पहली दफ़ा से ये ट्राई की है वरना मैं भी रेडीमेड ही यूज़ करती थी तो अमेजिंग रिज़ल्ट है आप देख सकते हैं किस कदर ये फूल गए हैं बिल्कुल गोलगप्पे की तरह बस जैसे ही ये रेड होते हैं थोड़े से ब्राउन होते हैं तो मैं इनको एक डिश में असेंबल करती हूँ और उतनी देर में मैंने दही ले लिया है उसको अच्छे से बीट कर लिया है थोड़ी सी शुगर ऐड की है और थोड़ा सा नमक बस और इसमें कुछ भी नहीं जाएगा और दो तरह की चटनियाँ मैंने बना ली हैं जो कि मैं पहले भी चैनल पर बता चुकी हूँ सब्ज़ चटनी धनिया हरी मिर्ची डाली है उसमें और लहसुन अदर की पेस्ट और दूसरी जो है वो इमली की चटनी है ये दोनों चटनी आप बना के भी सेव कर सकते हैं और आपके रमज़ान में बेस्ट काम आने वाली हैं तो चलिए इनको उतार के फिर सैम्पल करते हैं तो यहाँ पर देखिए जी माशाल्लाह से माशाल्लाह से हमारे भले जो हैं बहुत कामयाबी के साथ तैयार हैं आप इनकी शक्ल देख सकते हैं किस कदर ज़बरदस्त है ये देखिए अगर मैं आपको दिखा सकूँ तो बिल्कुल भी इसमें ऑयल नहीं है अगर आप करीब से देख सकें तो कितने अच्छे शेप में बने हैं और बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल इन इन्होंने, इन्होंने एब्जॉर्ब नहीं किया जब चाहे आप इनको यूज़ कर सकते हैं बस दही निकाला दो चटनियाँ निकाली और आपके जो दही भले हैं वो तैयार तो चलिए इनको असेंबल करते हैं थोड़े से ठंडे हो जाएँ तो तो यहाँ पर देखिए जी दही को मैंने अच्छे से बीट कर लिया था फ़्रेश दही है और थोड़ी सी चीनी एक चम्मच चीनी और क्वार्टर टी स्पून नमक का डाला और कुछ भी इसमें नहीं जाएगा तो बिस्मिल्लाह करते हैं सबसे पहले अपने भले इसमें असेंबल करते हैं जितनी इसमें बाउल में कैपेसिटी है यही भले अगर आप बाज़ार से लें एक तो बहुत महंगे मिलते हैं और दूसरा वो टेस्टलेस होते हैं बिल्कुल ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा इसको प्रेस करेंगे स्पून की मदद से या इनको थोड़ा उलट पुलट कर देंगे और अभी ये इसमें सेट हो जाएंगे अंदर तक इनमें दही चला जाएगा और ये और सॉफ्ट और फूल जाएंगे ये देखिए इस तरह से अगर दही आपको गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर सकते हैं इवन पानी भी डाल सकते हैं तो दो से तीन हम इसमें और ऐड करेंगे क्योंकि ये भले का ही सारा कमाल है इस दही में तो चलिए हाफ़ मैं डाल देती हूँ और हाफ़ जो है वो सेव कर लूँगी ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा दही इसके ऊपर उठा के डाला क्योंकि ये बहुत जल्दी सॉफ़्ट होने वाले हैं और इनको मैं उलट पुलट करती हूँ और बिल्कुल ये सेट हो जाएंगे खाने के काबिल ये देखिए आप इनकी आवाज़ से भी अंदाज़ा कर सकते हैं तो ये आगे जी हमारे दही भले तैयार हो गए अब हम इन पर दो तरह की चटनियाँ डालेंगे जो कि मेरे पास मौजूद हैं इनको करीब कर लेते हैं इस तरह से सबसे पहले इसके ऊपर इमली की चटनी जाएगी जो कि बहुत ही ज़बरदस्त लगती है फ़्लेवर में भी और इसकी खटास में भी इजाफा करेगी तो इसी तरह से मैंने ये हरी मिर्चें हरा धनिया पुदीना और लहसुन अदरक डाल के चटनी बना ली थी थोड़ा थोड़ा हम इसको भी असेंबल कर देंगे इस तरह से खूबसूरती के साथ ये देखिए इस तरह से कहीं पे नज़र आ रही है कहीं पे नहीं आ रही तो यही इन दही बलों की ख़ूबसूरती है थोड़ी सी क्रश चिली जाएगी इसमें जो ऑप्शनल है मुझे क्योंकि पसंद है और कलर भी अच्छा आता है इसलिए मैं डाल रही हूँ अगर आप ना डालना चाहें तो बिल्कुल ना डालें तो थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे इसके ऊपर तो ये देखिए जी ज़बरदस्त किस्म के हमारे दही बड़े जो हैं वो रेडी हैं बाकी चीज़ें मैं हटा देती हूँ तो चलिए यहाँ पे थोड़े से डाल के मैं टेस्ट करती हूँ और आपको बताती हूँ कि इनका कैसा टेस्ट है ये देखिए बहुत सॉफ़्ट एक्स्ट्रा सॉफ्ट है यहाँ मैंने डाल दिए हैं तो थोड़ा सा इसको टेस्ट करते हैं आप ये ज़रूर बनाइएगा और मुझे अपनी दौ में याद रखिएगा ये देखिए किस कदर ये सॉफ्ट हैं मैंने तोड़ा है आपके सामने बहुत सॉफ्ट टूटा है ये तो चलिए रमज़ान आसान हो जाएगा आप ये बनाइएगा ज़रूर ट्राई कीजिएगा मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा मिलते हैं किसी नई और अच्छी रेसिपी के साथ तब तक के लिए लाला हाफि